दोस्तों वीडियो को एंगेजिंग बनाने के लिए साउंड इफेक्ट का बहुत बड़ा रोल होता है, क्योंकि साउंड इफेक्ट के बिना वीडियो कुछ ऐसा लगता है और साउंड इफेक्ट ऐड करने से वीडियो कुछ ऐसा हो जाता है। तो दोस्तों अब आपने डिफरेंस देख लिया है कि साउंड इफेक्ट ऐड करने से वीडियो का जो लेवल है यहाँ से यहाँ हो जाता है, यानी कि आपकी वीडियो एंगेजिंग हो जाती है एक साउंड इफेक्ट ऐड करने से। अक्सर मैंने YouTube पर काफ़ी ऐसे चैनल देखे हैं जो साउंड इफेक्ट अच्छे से यूज़ नहीं कर रहे, अगर यूज़ कर भी रहे हैं वो ओल्ड साउंड इफेक्ट यूज़ कर रहे हैं। तो आज मैं आपके लिए 100 से ज़्यादा साउंड इफेक्ट लेकर आया हूँ जो बिल्कुल कॉपीराइट फ्री है। इनको आप यूज़ कीजिए अपनी वीडियो में और आप अपनी वीडियो का लेवल यहाँ से यहाँ लेकर आ सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको साउंड इफेक्ट देता हूँ, आपको ध्यान से देख लेना है और उनको डाउनलोड कैसे करना है वो भी मैं आपको वीडियो के लास्ट में बता दूंगा। Game over. A few moments later. तो दोस्तों साउंड इफेक्ट को आपने देख लिया, सुन लिया, ये वो साउंड इफेक्ट हैं जिनको आप यूज़ कर कर अपनी वीडियो को काफ़ी हद तक एंगेजिंग बना सकते हैं। तो दोस्तों जितने भी भाई बहन इस वीडियो को देख रहे हैं वो मुझे 3 नेम जरूर बताना कमेंट सेक्शन में जो आपको अच्छे लगे हों, और इसको डाउनलोड कैसे करना है आपको पता तो होगा, अगर नहीं पता तो देखो मैं यहाँ पर यूट्यूब पर बताना अलाउड नहीं है, आपको पता ही है, मैं आपको इंस्टाग्राम पे बता दूंगा जिनको नहीं पता कि इनको डाउनलोड कैसे किया जाता है। तो आज की वीडियो में मुझे यही बताना था, साउंड इफेक्ट का वीडियो था, कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट है, इनको यूज़ कीजिए और अपनी वीडियो को पहले से ज़्यादा एंगेजिंग आप बना सकते हो। तो चलिए इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।